रुको रुको दोस्तों, इन दादी जी ने फिर से जवान होकर किसी हैंडसम लड़के से शादी कैसे कर ली? दरअसल दोस्तों, ये दादी माँ बहुत बूढ़ी हो चुकी थी, इसीलिए इनके पति इन्हें घर से बाहर निकाल देते हैं और खुद दूसरी शादी कर लेते हैं। जिसके बाद ये रोती रोती अपनी बहन को ये सारी बातें बताती है, जो कि अपने शहर की सबसे मशहूर पार्लर आर्टिस्ट थी। ये सब बातें इनकी दीदी समझ जाती है और इनका मेकअप करने लगती है, और यकीन मानो दोस्तों, बाद में तो आप दादी जी को देखकर चौंक ही जाओगे। पर ये देखने से पहले दोस्तों, मां के लिए तो सभी लाइक करते हैं, पर आज देखते हैं उन पापा के लिए कौन कौन सिर्फ एक लाइक और सब्सक्राइब करता है, जो खुद का पेट भरने से पहले आपका पेट भरता है, और साथ ही अपने प्यारे पापा के लिए ये वाला इमोजी जरूर सेंड कर देना। देख सकते हो दोस्तों, अब दादी जी कितनी जवान और सुंदर दिख रही हैं।